हेलो गाइस, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये आया है आईफोन 6 है ये। एंड गाइस आईफोन 6 प्लस ये सब के लिए सॉल्यूशन है। ये मेरे को रिपेयर के लिए आया है। एंड गाइस इसकी ईयर स्पीकर की साउंड बहुत ही ज़्यादा कम है। मैं आपको डायल करके दिखाता हूँ। ये देखो आप 112। तो इसकी साउंड अभी बहुत ज़्यादा स्लो है। ठीक है, मैं आपको इसका रियल सॉल्यूशन बता रहा हूँ। ये हर एक आईफोन के लिए बहुत ही इजी सॉल्यूशन है। आप इसको ट्राई करके देखना है। मैं एक सूखा ब्रश ले रहा हूँ, ईएसडी ब्रश नहीं ले रहा, क्योंकि ईएसडी ब्रश जो होता है बहुत मोटा होता है। यहाँ आगे का ये आईफोन पे वर्क नहीं करता उतनी अच्छी तरीके से। तो मैं आपको बोलता हूँ ये आप लोकल ब्रश लो। लोकल ब्रश, सूखा ड्राई ब्रश लेकर के इसे अच्छी तरीके से साफ़ करो। आप ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। ऐसे ही आपको साफ़ करना है, कम से कम 10 मिनट तक साफ़ करना है, झाड़ना है। ये डस्ट को पूरा अंदर नहीं जाएगा, ये ऑटोमेटिक झड़ेगा। टेढ़ा करके झाड़ना है। ठीक है, ये डस्ट को पूरा क्लीन करना है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे अभी डायल करके चेक करता हूँ। आप अभी इसकी साउंड सुन सकते हो, मैं साउंड सुना देता हूँ आपको। साउंड फुल है ऑलरेडी। तो कभी कभी नहीं आती भी, कोई दिक्कत नहीं। तो फिलहाल आप जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने इसका सॉल्यूशन कर दिया। आप इसकी साउंड सुन सकते हो, बहुत ही क्लियर विजिबल साउंड होगी। और इसी ब्रश से मैंने साफ़ करके क्लीन करके सॉल्व किया है। आप भी ट्राई करो, ये प्रॉब्लम ज़रूर सॉल्व होगी। थैंक यू सो मच।